Hello students, today we will discuss the new chapter, that is haloalkane and haloalkenes. Okay, so we have started the syllabus of the 12th standard, which consists of the first of the organic chapter, that is of haloalkane and haloalkenes. Okay, so we will go with this one, that is of haloalkane and haloalkenes. So very firstly, what exactly the haloalkanes are? Okay, so as we discussed in the 11th standard, we are having the organic compounds are basically prepared from the hydrocarbon. They are the derivative of the hydrocarbon. And if we observe the name of this particular compound, that is haloalkane, so we are having an exact idea that this compound is also been derived from the hydrocarbon, and it is nothing but what? It is alkane. Okay. So, we will have a definition of haloalkane. It is like this, ki if one or more hydrogen atoms are replaced, okay, one or more hydrogen atoms are replaced by halogen in alkane, so that will be termed as haloalkane. Okay, so that is nothing but what a specification, that is how you can define it. The haloalkane, it is haloalkane, it is nothing but what? If one or more hydrogen atoms are replaced by the halogen, that's okay. Hydrogen you have to replace by the halogen, that's okay. But it is from alkane, then it is considered as a haloalkane. So we will go with this some sort of a thing. It is like this. If suppose we write down the general formula for this, it is of alkane, CnH2n plus 2. Okay. So this is nothing but what? Alkane. And what we have to do, it is the replacement of the hydrogen. So we have to remove one hydrogen, suppose. So if I remove one hydrogen, okay, so the formula will be turned up into CnH2n plus 1. Okay, and afterwards, whatever the hydrogen has been removed, that position has been taken by the halogen atom. So this can be written in this way, CnH2n plus 1x. So as per the particularly, as per the, if suppose we consider only one hydrogen get replaced by the halogen, so we can define in this way, okay, only for one hydrogen. So if we go with this one, okay, this is the general formula for alkane. And if I remove one of the hydrogen, this becomes what type of compound? It is of alkyl type of compound. And to the alkyl group, the X is attached, and that is why we can write it as like this, alkyl, and this is halide. Okay, so this alkyl halide, it is a nomenclature, it is a type of common name system. Okay, because we generally go with this kind of thing, ki alkyl group hai, aur usme se hydrogen ko replace kar diya halogen as a functional group se. So that is why it becomes an alkyl halide. Yeah, fir in IUPAC system, we can write in this way, ki what we are having a functional group, that is X, and your parent compound it is alkane. So X, it is a halogen, which is a substituent, and that is why it can be taken as a prefix. So in prefix, the halogen can be named as what? A halo. In IUPAC system, that is of halo, and this is your parent compound, that is alkane, that is haloalkane. This can be written in terms of what? Common name system. And this can be written in terms of what? IUPAC system. Okay, so we will take it in later, but very basically you must have to understand the word, that is haloalkane. Okay, aur ek baar isme clear ho jati hai, dekho ki if we write down the word, that is of haloalkane, it alkane, it is generally what we know about the alkane, it is a saturated hydrocarbon, right? So as it is a saturated hydrocarbon, so naturally we consider that this particular compound, okay, so that is of haloalkane, that compound, it must have a composition that is of what? Hydrogen and carbon, because of alkane. And one more thing, it is of what? X. The second thing, it is about this one, as we define, it is of alkane, and this is of ANE. So what the word that ANE we use for? ANE is used for what? We generally use for saturated hydrocarbon. Okay, saturated hydrocarbon. Ya fir isko aise bhi bata sakte hai ki jisme all are single bonds.
जिसमें सभी के सभी कौन होंगे, सिंगल बॉन्ड होंगे, तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, अल्केन कहता है हाइड्रोकार्बन में, और उसी में क्या है X है, तो naturally that is considered to be as a like of haloalkane. So हम लोग इसे ये कह सकते हैं कि this is nothing but what, it is a saturated organic compound. किसे, haloalkanes को हम लोग कह सकते हैं saturated organic compound. वही अगर मैंने यहाँ पे इस तरह से लिख लिया haloalkene, तो फिर क्या हो जाएगा, इसका मतलब यह हुआ कि यहां पर भी हाइड्रोकार्बन है, लेकिन हाइड्रोकार्बन में क्या प्रेजेंट होगा, डबल बॉन्ड मतलब अनसैचुरेशन प्रेजेंट होगा, और उस अल्कीन में से एक हाइड्रोजन को रिप्लेस किया गया है, किसे, हैलोजन से रिप्लेस किया गया है. जैसे फॉर एग्जांपल यहां मैंने एग्जांपल में लिख लिया कि दैट व्हाट एग्जैक्टली इट इज CH2 डबल बॉन्ड CHCl, ऐसे लिख लिया मैंने, तो इसको हम लोग हेलो अल्कीन कहेंगे कि हेलो अल्कीन कहेंगे, इट इज कंसिडर्ड एज अ हेलो अल्कीन. व्हाई इट इज हेलो अल्कीन, हैलोजन तो प्रेजेंट है, दैट्स ओके, लेकिन डबल बॉन्ड होने के कारण इसे हम लोग अल्केन की जगह हम लोग क्या कहेंगे, अल्कीन कहेंगे. सो दैट इज अ बेसिक डेफिनेशन फॉर द हेलो अल्केन, दैट कैन ऑल्सो एज अ डिफाइन एज व्हाट, इन एन ऑर्गेनिक कंपाउंड व्हेन वन और मोर हाइड्रोजन एटम और एटम्स, एटम और एटम्स are replaced by the hydrogen atom or atoms in alkane is called as haloalkane. Okay, so what should be the general formula for the haloalkane then? This is CnH2n+1X. आपको करना सिर्फ ये होगा कि आपके पास में जो alkane होगा उसमें से एक hydrogen निकाल के उसके जगह पे आपको क्या लिखना होगा, halogen, that is of halo group लिखना होगा. ठीक है, इसे हम लोग एक generalized reaction की तरह देखते हैं. If suppose I am having अल्केन, इसे हम लोग जनरली रिप्रेजेंट कैसे करते हैं, RH, बराबर, ठीक है, तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूं, ये एक जनरल रिप्रेजेंटेशन है किसका, अल्केन का. यहां से मैंने क्या कर लिया, H को निकाल दिया सपोज, ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे ये बन जाएगा इस तरह से, एक वैलेंसी ओपन हो जाएगी, तो इसे हम लोग कौन सा ग्रुप कहते हैं, दैट इज कंसिडर्ड एज अ अल्केन ग्रुप. ओके, और ये जो ओपन वैलेंसी है, इस ओपन वैलेंसी को मैंने सपोज सेटिस्फाई कर दिया बाय द X, then the formula that becomes what, RH, तो इसे हम लोग जनरली कह सकते हैं हेलो अल्केन. देखो that is a general consideration, that is alkane, alkane में से एक हाइड्रोजन मैंने X से रिप्लेस कर दिया, तो that becomes a हेलो अल्केन. Is it okay? ठीक है, चलो एक example ले लेते हैं. ठीक है, how it is possible, देखो हमने alkanes में जब हमने alkanes का halogenation किया था, ठीक है, क्लोरीनेशन होगा, ब्रोमीनेशन होगा, like this. तो क्लोरीनेशन जब किया था, दैट इज द बेस्ट एग्जांपल टू डिफाइन दिस वन. अगर हम इसका क्लोरीनेशन कर देते हैं तो हमारे पास में एक हेलो अल्केन बन जाता है. कैसे बन जाता है, देखो, इफ सपोज आई एम हैविंग दिस काइंड ऑफ अ कंपाउंड बाय द डेफिनेशन, ओके, सो आई एम हैविंग सपोज CH4 है मेरे पास, ओके, तो CH4 का नाम क्या होता है, दैट इज कंसिडर्ड एज अ मीथेन. ओके, और ये मीथेन को जब हम क्लोरीनेट करते हैं, मतलब किसके साथ रिएक्ट करेंगे, Cl2 के साथ रिएक्ट करेंगे. Cl2 की रिएक्शन हमने किस के प्रेजेंस में की थी, HNU, है ना, HNU, या फिर हम लोग यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, दैट इज कंसिडर्ड एज अ सनलाइट. ठीक है, सनलाइट के प्रेजेंस में अगर हम लोग क्लोरीनेशन करते हैं तो हमने ये रिएक्शन को किस तरह से लिखा था, CH3Cl और HCl. तो अब अगर आप इस रिएक्शन को देख रहे हो तो यू कैन हैव एन एग्जैक्ट आइडिया कि हुआ क्या है. देखो आपके पास पैरेंट कंपाउंड कौन है, मीथेन है. मीथेन का फॉर्मूला क्या बनता है, CH4. जब मीथेन का क्लोरीनेशन कर दिया तो मीथेन का फॉर्मूला किस में चेंज हो गया, CH3Cl में चेंज हो गया. तो ये देखो यहाँ पे CH4 में चार हाइड्रोजन थे, यहाँ पर कितने, तीन ही हैं. इसका मतलब इसमें का एक हाइड्रोजन किसने रिप्लेस कर दिया, Cl ने रिप्लेस कर दिया. तो डेफिनेशन में भी तो वही बताया हमने कि आपको हाइड्रोजन को क्या करना होता है, रिप्लेस करना होता है विद द हेल्प ऑफ व्हाट, हैलोजन. तो वो काय में कन्वर्ट हो जाता है, हेलो अल्केन में कन्वर्ट हो जाता है. तो इसका नाम हम लोग किस तरह से लिखेंगे, देखो ये यहाँ पे जो लिखा है मैंने, इस फॉर्मेट में हमें उसको नाम लिखना है. ये तो जनरल फॉर्मेट हो गया, किसी भी हेलो अल्केन को नाम लिखते वक्त हमें ये सोचना होगा कि ठीक है, अब यहाँ पे RX में X रिप्रेजेंट करेगा हेलो ग्रुप को और R रिप्रेजेंट करेगा अल्केन को. तो इसमें अगर हम लोग इसको लिखते हैं तो यहाँ पे हेलो ग्रुप कौन सा बना, क्लोरीन. क्लोरीन को कैसे लिखेंगे, हेलो इस इन टर्म्स ऑफ हेलो कैसे लिखेंगे, क्लोरो. और अल्केन का मतलब कैसे लिखेंगे, देखो यहाँ पर अल्क माने क्या होता है, अल्क माने हम लोग जनरली कंसिडर करते हैं नंबर ऑफ कार्बन एटम. और ANE है मतलब उसमें क्या होना चाहिए, सारे के सारे सिंगल बॉन्ड. तो चेक कर लो पहले कितने कार्बन है, एक ही है, सारे सिंगल बॉन्ड है, या सारे सिंगल बॉन्ड है. तो इसका मतलब ये क्या बना, यहां पर बनता है अल्क, बनता है मिथ, एक कार्बन के लिए मिथ, और सारे सिंगल बॉन्ड होने की वजह से यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं मिथे, क्लोरोमिथे, है ना. So that can be considered in this way, कि मीथेन का अगर क्लोरीनेशन करते हैं तो यहाँ पे हमें क्लोरोमीथेन
बन सकता है, ठीक है। तो इस क्लोरोमीथेन को ही हम लोग क्या बता सकते हैं, दैट कैन बी कंसिडर्ड एज अ हैलो एल्केन, ठीक है। तो आई होप कि जो भी डेफिनेशन हमने लिखी थी और जो भी एग्जांपल हमने अभी डिस्कस किया है उस पे से आपको ये तो आइडिया आ गई होगी कि दैट इज व्हाट एग्जैक्टली द हैलो एल्केन्स आर, ओके। सो फाइनली अगेन एक बार मैं फिर से रिवाइज कर देता हूं कि हैलो एल्केन मतलब क्या होता है। हैलो एल्केन आर दोज ऑर्गेनिक कंपाउंड्स, और सैचुरेटेड भी कह सकते हैं, दोज ऑर्गेनिक कंपाउंड्स इन व्हिच वन और मोर हाइड्रोजन एटम आर रिप्लेस्ड बाय द हैलोजन एटम्स, ठीक है। So from the alkane, then it is considered as a haloalkane. चलो ठीक है. We will go with the second part of this one. Okay. The second part is nothing but what? It is given. It is a classification. ठीक है. So classification में हमें क्या करना होगा, देखो. हमारे पास haloalkane है. ठीक है. हम एक-एक करके लेते हैं. And at the last we will have a flowchart. ठीक है. ताकि वो ध्यान में रहने के लिए. That is very convenient. हेलो अल्केन अगर हमें क्लासिफाई करना है तो हमें सबसे पहले इस पे फोकस करना होगा. चलो ठीक है, एक काम करते हैं. सबसे पहला जो टॉपिक होता है या फिर पहला पैरामीटर, जैसे कि हम लोगों ने देखा है कि हमने पॉलीमर में क्लासिफिकेशन देखा है या फिर किसी भी ऑर्गेनिक कंपाउंड को जो क्लासिफाई करते हैं हम लोग, तो जैसे हाइड्रोकार्बन से सपोज, तो उसको हम लोग क्लासिफाई करते हैं जैसे सैचुरेटेड है, अनसैचुरेटेड है, ओपन चेन है, साइक्लिक है, लाइक दिस, ठीक है. तो इसके लिए कोई पैरामीटर हम लोग डिफाइन करते हैं. इसमें भी हम लोग एक पैरामीटर डिफाइन करेंगे. सबसे पहला पैरामीटर हम लोग डिफाइन करेंगे, दैट इज नंबर ऑफ हैलोजन एटम्स. क्योंकि देखो अभी हमने बताया कि हम एक से ज्यादा भी हाइड्रोजन को रिप्लेस कर सकते हैं, है ना. तो अगर नंबर ऑफ हैलोजन एटम एक है या एक से ज्यादा है तो उसे हम लोग जनरली क्या कह सकते हैं, तो उसे हम लोग इस तरह से बता सकते हैं कि अगर मेरे पास में कोई एक ही हैलोजन है, ठीक है. सो दैट इज नंबर ऑफ हैलोजन, यहां पर लिख लेता हूं मैं नंबर ऑफ हैलोजन, जिसमें मैंने एक लिख लिया, तो इसे मैं क्या कहूंगा, दैट इज कंसिडर्ड एज अ मोनो, है ना. एक है तो उसे क्या कहेंगे, मोनो. और उसके बाद में मैं वर्ड लगा देता हूं दैट इज हैलाइड. एक ही हैलोजन है तो दैट इज कंसिडर्ड एज अ मोनो हैलाइड. अगर एक से ज्यादा है, ओके, यहां पे मैंने ऐसे लिख लिया दैट इज मोर देन वन. तो मोर देन वन का मतलब क्या होता है, पॉली, है ना. सो दैट कैन बी कंसिडर्ड एज अ व्हाट, पॉली हैलाइड. अब मोर देन वन में भी तो 2 भी आ सकता है, 3 भी आ सकता है, ओके. सो वी विल गो विद दिस वन. अगर मेरे पास में दो हैलोजन एटम्स मेरे अगर सपोज कंपाउंड में है, तो दो हैलोजन एटम्स अगर है तो उसे मैं क्या कहूंगा, दैट कंसीडर्ड टू बी अ डायहैलाइड. 3 अगर है तो इट इज कंसीडर्ड एज अ ट्राइहैलाइड, ओके. देन अगर 4 है तो दैट इज कंसीडर्ड एज अ टेट्राहैलाइड. इस तरह से, ठीक है, इस तरह से हम लोग उसे डिफाइन कर सकते हैं. So that is the very basic classification of the haloalkane, where we are having a total number of halogen पे हम लोग उसको define करेंगे. अगर मेरे पास एक ही बनता है halogen atom, अगर एक ही है, जैसे मैंने इसका example एक इस तरह से लिख लिया, that is of CH3Cl, इस तरह से लिख लिया, ठीक है. तो CH3Cl में ये compound में कितने halogen है, एक ही है, तो मैं इसे क्या कह सकता हूँ, इट इज कंसिडर्ड एज अ मोनो हैलाइड. अगर इसी में मैंने इसी एग्जाम्पल में मैं थोड़ा सा चेंजेस कर लेता हूं कि मैंने एक से ज्यादा हाइड्रोजन को रिप्लेस कर दिया, जैसे मैंने इसमें इस तरह से लिख लिया CH2 और CLCl, है ना. तो ये पॉली बन गया, लेकिन पॉली में भी हम लोग तो गिन तो सकते हैं ना, दो है तो हम लोग इसको डिफाइन कर सकते हैं कि ये कौन सा वाला हो गया, डायहैलाइड. तीसरा एग्जाम्पल मैंने इस तरह से ले लिया, इसी में अगर मैंने CH और इसको अटैच कर दिया 3Cl, ठीक है, 3Cl मैंने अगर इसको अटैच कर दिया तो 3Cl के हिसाब से ये क्या बना, ट्राइहैलाइड बन गया. टेट्राहैलाइड में हम क्या करेंगे, एक ही कार्बन को कितने Cl अटैच कर सकते हैं, 4, तो दैट इज कंसीडर्ड टू बी ऑफ टेट्राहैलाइड. देखो वन बाय वन मैंने हाइड्रोजन को रिप्लेस करते गया, और जैसे ही रिप्लेस करते गया सो इट इज कन्वर्टेड फ्रॉम मोनोहैलाइड टू डायहैलाइड टू ट्राइहैलाइड टू टेट्राहैलाइड. सो दैट इज द केस कि वेयर वी कैन क्लासिफाई ऑन द बेसिस ऑफ नंबर ऑफ हाइड्रोजन एटम्स, ठीक है. सो ये पहला वाला क्लासिफिकेशन बनता है. अब दूसरा वाला क्लासिफिकेशन ये बनेगा कि अगर हम अल्केन कंसीडर करते हैं, ठीक है, तो अल्केन जब हम कंसीडर करते हैं तो थोड़ा सा रिवाइज करो कि जब हमने ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में अल्केन के बारे में जब नॉमेनक्लेचर या फिर जब हमने फंक्शनल ग्रुप का नॉमेनक्लेचर जब स्टार्ट किया था उसमें भी वी कैन हैव अ कॉमन नेम सिस्टम लाइक दिस कि अल्केन में मैं 2-3 कंपाउंड ऐसे लिख लेता हूं लाइक दिस, दैट इज ऑफ CH3 CH2 CH3, और दूसरा मैंने लिख लिया CH3 दैट इज ऑफ CH3 CH3
देन CH2 एंड देन CH3, इस तरह से लिख लिया, ठीक है। अब इसमें अगर हम लोग चेक करते हैं, इसमें थोड़ा सा चेंजेस कर देता हूं मैं, यहां पर एक CH3 लिख देता हूं, ठीक है। हाँ, तो अल्केन में जब हम इस तरह के कंपाउंड्स देखते हैं, तो यहां पे सबसे पहले हमने जो सीखा था कि दैट इज व्हाट टाइप्स ऑफ कार्बन, है ना, क्या सीखा था हमने, टाइप्स ऑफ कार्बन एटम। जब हम क्लासिफिकेशन करते थे तो टाइप्स ऑफ कार्बन भी हमारे पास में था, क्योंकि हमें कॉमन नेम सिस्टम में उसको डिफाइन करना था। तो कॉमन नेम सिस्टम में जब हम डिफाइन करते थे, तो यहां पे हम बता सकते थे कि दिस इज अ व्हाट टाइप ऑफ कार्बन, इट इज अ प्राइमरी टाइप ऑफ कार्बन, है ना। ये कौन से वाला टाइप है, ये सेकेंडरी है, ये कौन सा बना, प्राइमरी बन गया। अब ये देखो यहां पे ये प्राइमरी है, ये कौन सा बनता है, क्वार्टरनरी बनता है, 4 डिग्री, है ना। तो यहां पे ये कौन सा बना, प्राइमरी बन गया, ये भी प्राइमरी बन गया, ये कौन सा बना, ये टर्शियरी बन गया, देखो, है ना। और उसके बाद में ये बन गया फिर से प्राइमरी, और ये भी बन गया प्राइमरी। अब मैंने ये जो लिखा है 1 डिग्री 2 डिग्री 3 डिग्री एंड 4 डिग्री, तो इसे ही हम लोग जनरली कहते हैं दैट इज अ प्राइमरी सेकेंडरी टर्शियरी एंड क्वार्टरनरी, ठीक है। अब जब इसे हमें डिफाइन करना होगा, तो व्हाट डू यू मीन बाय प्राइमरी, प्राइमरी का मतलब होता है जो कार्बन एक कार्बन से अटैच हो, तो उसे हम लोग प्राइमरी कहते हैं। जैसे ये कार्बन एक ही कार्बन से अटैच है, ये कार्बन एक ही कार्बन से अटैच है, तो इसे क्या कहेंगे हम लोग, प्राइमरी कह देंगे। ये जो कार्बन है मिडल वाला, ये मिडल वाला कार्बन कौन से कार्बन, कितने कार्बन को अटैच है, 2 कार्बन को अटैच है, तो इसीलिए मैंने इसके इसे क्या कह दिया, सेकेंडरी कार्बन कह दिया, ठीक है। अब इस कार्बन को देखो यहां पर, है ना, तो ये जो कार्बन है, ये कार्बन कितने कार्बन को अटैच है, ये कार्बन तो 4 कार्बन को अटैच है, इसीलिए इसे क्या कहता है, क्या कहा जाता है, दैट इज कंसिडर्ड एज अ 4 डिग्री, दैट इज कंसिडर्ड एज अ क्वार्टरनरी कार्बन, ठीक है, या फिर टर्शियरी कह सकते हो उसको, नहीं टर्शियरी नहीं कहेंगे, इट इज अ क्वार्टरनरी, क्योंकि टर्शियरी हम लोग इसे कहेंगे अब, इसको 3 डिग्री को, 3 डिग्री को इन द सेंस जो 3 कार्बन को अटैच होगा, 1, 2 और 3 कार्बन को जो अटैच होगा उसे कहेंगे हम लोग टर्शियरी। तो अगर अल्केन में हमारे पास इसी तरह के कंपाउंड आते हैं इन विच द हैलोजन इज अटैच, अल्केन में ऐसे कंपाउंड है जिनमें हैलोजन अटैच है, तो हैलोजन तो इनमें से किसी भी एक कार्बन को अटैच हो सकता है ना, किसी भी एक कार्बन को अटैच हो सकता है। जैसे मैंने ऐसे एग्जांपल लिख लिया, दैट इज ऑफ CH3Cl लिख लिया, दूसरा मैंने लिख लिया CH3CH2Cl, इस तरह से लिख लिया, तीसरा मैंने इस तरह से लिख लिया CH3C देन अगेन CH3CH एंड देन Cl, इस तरह से, ठीक है। और फोर्थ में मैंने इस तरह से लिख लिया कि इट इज हैविंग CH3, दिस इज अगेन CH3, दिस इज अगेन CH3 एंड दिस इज, समझो मैंने दूसरा ले लिया Br ले लिया, ओके। तो अगर मैंने ये वाला ले लिया फिर से एक बार, ठीक है, इसको चारों CH3 अटैच है, तो एक काम करते हैं, पहले हम लोग एक काम करते हैं, जिस पर्टिकुलर कार्बन को हैलोजन अटैच है उसे हम लोग पहले टाइप में काउंट कर लेते हैं कैसे है, दैट इज कंसिडर्ड एज अ प्राइमरी। देखो इसको भी प्राइमरी ही कहा जाता है, इवन दो इट डजंट अटैच टू द सिंगल कार्बन एटम अगेन, स्टिल इट इज कंसिडर्ड एज अ प्राइमरी, ये ध्यान में रखना होगा आपको, ठीक है। देन आफ्टरवर्ड्स व्हाट वी आर हैविंग, दिस इज व्हाट एग्जैक्टली अ प्राइमरी, क्योंकि ये एक कार्बन को अटैच है, इसे क्या कहेंगे, सेकेंडरी, क्योंकि ये कितने कार्बन को अटैच है, 2 कार्बन को अटैच है, ठीक है। और इसे क्या कहेंगे, देखो ये कार्बन 1, 2, 3 कार्बन को अटैच है, तो इसे क्या कहेंगे, टर्शियरी कहेंगे, यानी इसमें ये बन गया क्वार्टरनरी वाला, मतलब 4 डिग्री वाला बन गया, है ना। अब 4 डिग्री में देखो प्रॉब्लम यह है कि 4 डिग्री में इस कार्बन की ऑलरेडी चारों की चारों वैलेंसी सैटिस्फाइड है, तो आप उसको और एक्स अटैच नहीं कर पाएंगे, क्योंकि वैलेंसी ही 4 है उसकी, तो इसका मतलब ये हुआ कि क्वार्टरनरी टाइप में क्वार्टरनरी कार्बन को कभी भी एक्स अटैच होना पॉसिबल नहीं हो पाएगा, ठीक है, इज इट ओके। तो इस तरह से अगर डिफाइन करते हैं, तो देखो अब यहां पर कैसे डिफाइन करेंगे हम लोग, ये जो पर्टिकुलर क्लोरीन है ये प्राइमरी कार्बन को अटैच है। अब अगर हम लोग इसका नॉमेनक्लेचर या फिर हमने जैसे देखा है अभी, तो इसको हम लोग जनरली कैसे बताते हैं, दैट इज जनरली कंसीडर्ड एज व्हाट, अल्किल हैलाइड, ठीक है, अल्किल हैलाइड, क्योंकि देखो ओरिजिनल कंपाउंड कौन सा था आपके पास में, CH4, इसमें से आपने क्या कर दिया, हाइड्रोजन निकाल दिया, हाइड्रोजन निकाल के उसकी जगह क्या अटैच कर दिया, Cl अटैच कर दिया, तो नेचुरली ये बन गया अल्किल ग्रुप और ये बन गया उसका हैलाइड, ठीक है, सो दैट इज अल्किल हैलाइड, इसमें भी वही होगा, तो ऑल दिस कंपाउंड्स वी कैन कंसीडर इट इज व्हाट, अल्किल हैलाइड। लेकिन इन सभी में व्हाट एग्जैक्टली द डिफरेंस इज, द डिफरेंस इज दैट कि व्हेनेवर वी हैव एन ऑब्जर्वेशन अबाउट द हैलोजन व्हिच इज अटैच टू द कार्बन, द टाइप ऑफ कार्बन इट इज डिफरेंट, इज इट ओके, ओके, हैव अ लुक, दैट इज ये क्लोरीन इस कार्बन को अटैच है जो प्राइमरी है,
ये क्लोरीन इस कार्बन को अटैच है जो प्राइमरी है, ये क्लोरीन इस कार्बन को अटैच है जो सेकेंडरी है, और ये पर्टिकुलर ब्रोमीन जो है वो इस कार्बन को अटैच है जो कि टर्शियरी है। तो देखो ये भी तो क्लासिफिकेशन बन सकता है, क्योंकि देखो इवन दो यू आर हैविंग एन अल्केन, तो अल्केन में जब हैलोजन अल्केन के स्केलेटन में मतलब कार्बन की स्केलेटन में जिस पर्टिकुलर टाइप ऑफ कार्बन को वो अटैच होगा उस हिसाब से उसका नाम बनेगा और वो एक दूसरे से डिफरेंटली बिहेव करेंगे। जैसे कि यहां पर अगर देखते हैं तो इन दोनों का बिहेवियर देखो, दैट इज ऑफ प्राइमरी है लेकिन ये मीथेन वाला कंपाउंड है, ये इथेन वाला कंपाउंड है ना, तो यहाँ पे दोनों प्राइमरी है, दैट्स ओके फाइन। इन दोनों में कंपैरिजन करेंगे तो ये कौन बना प्राइमरी, ये कौन बना, ये बना सेकेंडरी। तो हम लोग इसे डिफाइन कर सकते हैं इन टर्म्स ऑफ क्लासिफिकेशन लाइक दिस कि व्हाट एग्जैक्टली हैलो अल्केन्स आर क्लासिफाइड ऑन द बेसिस ऑफ टाइप ऑफ कार्बन। अब देखो ये भी कार्बन जो है, ये कार्बन में हमारे पास में दो टाइप के क्लासिफिकेशन आ सकते हैं, एक होता है सैचुरेटेड, एक होता है अनसैचुरेटेड। हम जो देख रहे हैं वो कौन सा वाला है, सैचुरेटेड है, और सैचुरेटेड कार्बन में हम लोग कौन से देख रहे हैं, प्राइमरी सेकेंडरी एंड टर्शियरी। तो हम लोग उसको एक डिफाइन कर लेते हैं इस तरह से कि टाइप ऑफ कार्बन तो है लेकिन वो कौन से हाइब्रिडाइजेशन में है, sp3 है, मतलब वो कौन से कार्बन का कौन से कंपाउंड का कार्बन होगा, अल्केन वाले कंपाउंड का होगा, और अल्केन वाले कंपाउंड में जनरली कार्बन वैसे तो कितने टाइप के होते हैं, क्वार्टरनरी मतलब चार टाइप के होते हैं, लेकिन जब हैलाइड बनाएंगे तो वो कितने टाइप के हैलाइड बना सकता है, तीन ही टाइप के हैलाइड बना सकता है। तो अगर सपोज वो कार्बन sp3 हाइब्रिडाइज है और हमारे पास में हेलो अल्केन है तो उसे हम लोग प्राइमरी अल्किल हैलाइड, सेकेंडरी अल्किल हैलाइड एंड टर्शियरी अल्किल हैलाइड इस तरह से क्लासिफाई कर सकते हैं। इज इट ओके, इस तरह से हम उसे क्लासिफाई कर सकते हैं। सो द सेकेंड टाइप ऑफ क्लासिफिकेशन इज नथिंग बट व्हाट एटिक, दैट इज द कार्बन विथ sp3 हाइब्रिडाइज एंड टू दैट कार्बन द हैलोजन इज अटैच्ड ऑन द बेसिस ऑफ दैट व्हाटएवर दैट इज हैलोजन अटैच्ड टू द type of carbon atom they can be classified as a primary alkyl halide, secondary alkyl halide and tertiary alkyl halide। देखो मैं यहाँ पे एक example लिख लेता हूँ, example में हम लोग बता सकते हैं कि whether it is a primary, secondary or tertiary alkyl halide, ठीक है। अब हमने ये तो बता दिया कि ये alkyl group है, alkyl group है मतलब alkyl में से तो हमें एक ही hydrogen निकालना होगा। जैसे मैंने अगर suppose इस तरह से ये define कर दिया, ये bond line formula है, you know that, ठीक है। इस तरह से मैंने इसको define कर दिया और यहाँ पे मैंने लिख लिया bromine, ये मेरे पास में एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है। अब ये ब्रोमीन है और मुझे सिर्फ इतना बताना है कि ये प्राइमरी है, सेकेंडरी है या फिर टर्शियरी है। तो मैं सिर्फ कहां फोकस करूंगा, मैं वहीं पे फोकस करूंगा जहां पे हैलोजन अटैच है, और जहां पर हैलोजन अटैच है वो कार्बन में फोकस करूंगा कि वो कौन से टाइप में आता है, क्योंकि ये तो सैचुरेटेड है तो ये कार्बन कौन सा बन गया, sp3 हाइब्रिडाइज बन गया। sp3 हाइब्रिडाइज में टाइप्स ऑफ कार्बन कितने होते हैं, प्राइमरी सेकेंडरी टर्शियरी क्वार्टरनरी। ओके, क्वार्टरनरी वाला तो आने वाला है नहीं, तो प्राइमरी सेकेंडरी टर्शियरी में से कोई एक होगा, तो वी विल डिफाइन इट। देखो एक बार अटैचमेंट चेक कर लेते हैं, ये मेरे पास में कार्बन है जो sp3 हाइब्रिडाइज है तो ये अल्किल हैलाइड है, दैट इज ओके फाइन। तो कार्बन कितने कार्बन को अटैच है, एक ही कार्बन को अटैच है, देखो है ना, समझ में आ रहा है, ये कार्बन एक ही कार्बन को अटैच है, तो इसीलिए ये पूरा का पूरा जो पर्टिकुलर कंपाउंड बनता है ये कौन सा वाला बन जाता है, ये बन जाता है प्राइमरी अल्किल हैलाइड। देखो कितना आसान है ना, समझ में आ गया। अब यही अगर मैंने पोजीशन यहां पे चेंज कर ली, देखो ये पोजीशन मैंने यहां पे रख दी, दैट इज ऑफ बी आर है ना, 1, 2, 3 and 4 कार्बन की वैलेंसी चार की, ठीक है। अब ये कार्बन को मैंने अगर समझो कंसिडर कर दिया तो ये कार्बन के हिसाब से ये हैलोजन कौन से टाइप के कार्बन को अटैच है, तो ठीक है कितने कार्बन अटैच है पहले चेक कर लो। ये देखो यहां से इस कार्बन को ये एक कार्बन अटैच है, ठीक है, यहां से ये दूसरा कार्बन अटैच है और यहां से ये तीसरा वाला कार्बन अटैच है, मतलब ये जो पर्टिकुलरली कार्बन है ये कार्बन और तीन कार्बन को अटैच है, तो नेचुरली ये कौन सा बन गया, टर्शियरी बन गया। तो अल्किल हैलाइड भी कौन सा बन गया, टर्शियरी अल्किल हैलाइड बन गया, इट्स सो सिंपल, ठीक है, डर में आ रहा है। तो इस हिसाब से उसको हम लोग क्या कर सकते हैं, क्लासिफाई कर सकते हैं। तो ये सेकेंड टाइप हो गया था, इज कंसिडर्ड एज अ प्राइमरी अल्किल हैलाइड, सेकेंडरी अल्किल हैलाइड एंड टर्शियरी अल्किल हैलाइड। चलो ठीक है, ये तो हमने सैचुरेटेड वाले कंपाउंड के बारे में सोच लिया, अब हम लोग थोड़ा सा अनसैचुरेटेड कंपाउंड के बारे में सोचते हैं, तीसरा पैरामीटर ले लेते हैं, ठीक। ऐसा कार्बन या फिर ऐसा पर्टिकुलर हाइड्रोकार्बन
जिसमें कार्बन को कैसा होगा sp2 हाइब्रिडाइज। sp2 हाइब्रिडाइज का मतलब क्या होगा, उसमें अनसैचुरेशन होगा, डबली बॉन्डेड होगा, ठीक है। तो इसमें मैं एक काम करता हूं, दो एग्जांपल पहले मैं आपको बता देता हूं, तो उस हिसाब से हम लोग उसको क्लासिफाई करेंगे। इट्स वेरी सिंपल। देखो कैसे कि अगर समझो मेरे पास में CH2 डबल बॉन्ड CH2 है, ठीक है, तो ये बन गया इथिलीन मॉलिक्यूल। अब इथिलीन में हमें उसको हेलो अल्कीन में कन्वर्ट करना है, तो फिर से वही करना होगा, इसमें से एक हाइड्रोजन निकाल लो और उसको क्या अटैच करो, हेलोजन अटैच कर लो। चलो मैंने एक काम कर लिया, यहां से मैंने क्या कर लिया, यहां से एक हाइड्रोजन निकाल लिया और उसकी जगह क्या अटैच कर दिया, क्लोरीन। ये मॉलिक्यूल शायद आपको पता है, दैट इज व्हाट एग्जैक्टली इट इज, CH2 डबल बॉन्ड CHCl। ये हमने कहीं पे लिया है, यस इट इज विनिल क्लोराइड। ये पॉलीमर में हमने लिया था, पीवीसी बनाने के काम में आता है ना। सो देखो यहाँ पे क्या हो गया, ये भी हाइड्रोकार्बन वाला पार्ट है और उसमें हैलोजन है, और वो किस कार्बन को अटैच है, sp2 हाइब्रिडाइज कार्बन को अटैच है। तो एज दिस क्लोरीन इट इज अटैच टू द sp2 हाइब्रिडाइज कार्बन। अब हम इस पे प्राइमरी सेकेंडरी टर्शियरी नहीं लिखेंगे, ठीक है। प्राइमरी सेकेंडरी टर्शियरी हम लोग कब लिखेंगे, जब हमारे पास में कार्बन कैसे होगा, sp3 मतलब सैचुरेटेड होगा, यहाँ पे अनसैचुरेटेड है, ठीक है। दूसरा एग्जांपल मैं इस तरह से ले लेता हूं, दैट इज कंसीडर्ड एज अ CH2, दिस इज डबल बॉन्ड CH, देन अगेन CH2 एंड Cl। देखो ये जो कार्बन की चेन है, ये कार्बन की चेन में क्या हो गया, ये कार्बन की चेन में अनसैचुरेशन आ गया, तो इसे हेलो अल्केन कहेंगे, नहीं हेलो अल्कीन कहेंगे, वेरी गुड, ठीक है। सो दैट इज व्हाट एग्जैक्टली, ठीक है, ये हो गया। अब इसका अगर नाम लिखते हैं तो इसे क्या कहा जा सकता है, दैट इज व्हाट कंसीडर्ड एज अ 1-chloro-propene कह सकते हैं हम लोग, ठीक है। अब इन दोनों में अगर हम लोग देख लेते हैं, तो एक बार अटैचमेंट देखते हैं, उसके बाद में उसको क्लासिफाई करते हैं, कैसे। ये जो हेलोजन एटम है, ये हेलोजन एटम डायरेक्ट ऐसे कार्बन को अटैच है जो कैसे हाइब्रिडाइजेशन में sp2 में है, ठीक है ना। और यहां पे देखो ये क्लोरीन पहले किसको अटैच है, पहले sp3 मतलब सैचुरेटेड है ना ये कार्बन को कहीं डबल बॉन्ड है नहीं है, तो ये सैचुरेटेड है। और फिर वो सैचुरेटेड जो कार्बन है वो किसको अटैच है, वो किसे अटैच है, अनसैचुरेटेड कार्बन, दैट इज sp2 को अटैच है। तो ये दोनों में देखो पॉइंट ऑफ अटैचमेंट बदल गया, कैसे बदल गया, पहले इसमें ये जो हेलोजन था वो डायरेक्ट किसको अटैच था, sp2 हाइब्रिडाइज कार्बन को, मतलब अनसैचुरेटेड कार्बन को। और दूसरे इसमें जब हमने चेक किया तो ये जो हेलोजन है मतलब क्लोरीन है, ये पहले किसको अटैच था, sp3 को अटैच है, और sp3 वाला किसको अटैच है, sp2 वाले को अटैच है, मतलब डायरेक्ट अटैचमेंट नहीं है, इनडायरेक्ट अटैचमेंट है। तो ऐसे जब कोई कंपाउंड आपके सामने आएंगे तो वी जनरली क्लासीफाई दिस कंपाउंड ऑन द बेसिस ऑफ दैट वन, कि अगर समझो सपोज ये डायरेक्ट sp2 को अगर अटैच है, तो इस तरह के कंपाउंड्स को क्या कहा जाता है, दिस इज कॉल्ड एज अ विनिलिक टाइप ऑफ कंपाउंड्स, ठीक है, या फिर विनिलिक हैलाइड्स ऐसे कह सकते हो उसको, ठीक है, दिस इज कंसीडर्ड एज अ विनिल हैलाइड। सो इसे जो देखो ये नाम भी इस तरह से दिया, ये क्या है विनिल और ये क्या है क्लोराइड, सो इट इज अ विनिलिक टाइप ऑफ हैलाइड, ठीक है। लेकिन अगर इस तरह का कोई कंपाउंड आता है, जैसे यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ, दिस इज कॉल्ड एज अ विनिलिक टाइप ऑफ हैलाइड, ठीक है, और यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ, इसे ऐसा अगर कोई कंपाउंड आता है तो इसे जनरली कहा जाता है अलिलिक टाइप ऑफ, ठीक है, सो दैट इज कंसीडर्ड एज अ अलिल हैलाइड। तो ये दो टाइप्स बनते हैं, ये दो टाइप्स कब बनते हैं, जब आपके पास में अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन होगा, और अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन में अगर हैलोजन प्रेजेंट है, तो हैलोजन अगर sp2 हाइब्रिडाइज कार्बन को अटैच है तो उसे क्या कहा जाता है, विनिलिक। अगर वो sp3 को अटैच है, उसके बाद में sp2 को अटैच है, मतलब तो पहले सैचुरेटेड वाले को अटैच है, फिर अनसैचुरेटेड वाले को अटैच है, देन इट इज कंसीडर्ड एज अ अलिलिक टाइप ऑफ हैलाइड। ये दूसरा वाला क्लासिफिकेशन हो गया, ठीक है। अब तीसरा एक क्लासिफिकेशन इसमें हम लोग कंसिडर कर लेते हैं। देखो तीसरा क्लासिफिकेशन इस तरह से आएगा कि अगर समझो आपके पास में, जैसे मैंने यहां पे एक सेकेंड हेडिंग लिखा है हेलो अरेंज करके, ठीक है, तो हेलो अरेंज में क्या किया जाएगा, जैसे कि अगर सपोज हमारे पास में बेंजीन है, ओके, एंड वी नो दैट बेंजीन पे 6 हाइड्रोजन, हर एक कार्बन को जनरली एक एक हाइड्रोजन अटैच होता है, तो एक हिसाब से यहाँ पे 6 हाइड्रोजन प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। इसमें अगर मैंने सब्स्टिट्यूशन कर लिया, मतलब हाइड्रोजन निकाल के वहां पे मैंने क्या कर दिया, क्लोरीन अटैच कर लिया, तो यहाँ पे सपोज कोई हाइड्रोजन अटैच करने के बाद ये स्ट्रक्चर आपको इस तरह से दिखाई देगा, लाइक दिस, जैसे मैंने Cl से उसको सब्स्टिट्यूट कर लिया हाइड्रोजन को, ठीक है। तो इसे तो हम लोग डायरेक्टली क्या कर सकते हैं, दैट कैन बी कंसिडर्ड एज व्हाट, क्लोरो बेंजीन, है ना। और इसे हम लोग ये भी कह सकते हैं कि दैट इज व्हाट एग्जैक्टली, अब ये अरीन में आता है, एरोमेटिक कंपाउंड में आता है, लेकिन उसका नेचर देखो कैसे है, ये क्लोरीन आइटम इस कार्बन को अटैच है, और ये कार्बन कैसा है, डबली बॉन्डेड है,
तो डब्ल्यू बॉन्डेड है तो इसे हम लोग विनिलेक टाइप में भी कंसीडर कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन बेसिकली इट इज अ कंप्लीट अ सेकंड कैटेगरी, दैट इज ऑफ एरोमेटिक कंपाउंड्स। ओके, आफ्टरवर्ड्स व्हेन वी कंसीडर द सेकंड बेंजीन कंपाउंड, इट इज लाइक दिस, कि इट इज नॉट एग्जैक्टली द सब्स्टिट्यूशन ऑफ द बेंजीन रिंग, बट इट इज ऑन अ साइड चेन। मतलब मैंने ऐसे इस तरह से लिख लिया, उसको CH2 लिख लिया, ठीक है। तो ये जो कंपाउंड होता है, ये कंपाउंड को हम लोग नाम देते हैं, दैट इज कॉल्ड एज अ बेंजील ग्रुप। ये कौन सा ग्रुप होता है? बेंजीन। ये जो ग्रुप होता है, ये कौन सा वाला ग्रुप होता है? ये ग्रुप नहीं, एक्चुअली ये जो कंपाउंड है, ये कौन सा वाला कंपाउंड है? ये बेंजीन है। और बेंजीन में से अगर मैंने यहां पर एक हाइड्रोजन निकाल दिया, ठीक है, एक हाइड्रोजन मैंने सपोज यहां से निकाल लिया, तो ये कौन सा वाला ग्रुप बनता है? ये बनता है फिनिल, दैट इज कंसिडर्ड एज अ फिनिल। अगर मैंने इसे जनरली क्लोरीन अगर अटैच कर दिया, तो ये क्या बन जाएगा यहां पर? फिनिल क्लोराइड, ठीक है, ये बन जाएगा। जैसे अल्किल हैलाइड बोलते थे हम लोग, तो अल्किल हैलाइड हम लोग कौन से वाले इसमें कहते थे? एलिफेटिक में कहते थे। तो इसे जनरली हम लोग, ये एरोमेटिक कंपाउंड है, तो इसे इस हिसाब से नाम दे सकते हैं, दैट इज कॉल्ड एज अ फिनिल क्लोराइड। बेंजील क्लोराइड नहीं, दैट इज कंसिडर्ड एज अ फिनिल, क्योंकि ये जो पर्टिकुलर ग्रुप है, इसका मैं अगर फॉर्मूला लिखता हूं, तो ये इस तरह से बनता है C6H5। C6H5 का मतलब होता है इट इज अ रिप्रेजेंटेशन ऑफ द फिनिल ग्रुप। ओके, लेकिन मैंने यहां पे देखो, ये फॉर्मूला थोड़ा सा डिफरेंट लिखा है। यहां पे मैंने बेंजीन रिंग ड्रॉ की है, लेकिन बेंजीन रिंग पे मुझे डायरेक्ट अटैचमेंट नहीं करना है, साइड चेन में मुझे अटैचमेंट करना है। तो साइड चेन में जब मैं अटैचमेंट करता हूं, तो यहां पे एक CH2 लिख लिया, तब जाके इसे जनरली कौन सा ग्रुप कहा जाता है? बेंजील ग्रुप कहा जाता है, ठीक है। अब मैंने अगर बेंजील को यहां पे Cl लिख लिया, तो जैसे फिनिल को मैंने Cl लिख लिया, तो वो बन गया फिनिल क्लोराइड। तो बेंजील को बेंजील, मतलब यहां पर मैंने अगर CH2 को Cl लिख लिया, तो ये क्या बन जाएगा? बेंजील क्लोराइड बन जाएगा, ठीक है, ये ध्यान में आ रहा है। सो दैट इज कंसिडर्ड एज अ बेंजील क्लोराइड, ठीक है। अब बेंजील क्लोराइड में भी तीन टाइप्स आते हैं, कैसे? जैसे हमने बताया था कि क्लोरीन किस टाइप के कार्बन को अटैच है, देख लो एक बार, ये वाले कार्बन को अटैच है। अब ये कार्बन कौन सा वाला टाइप का है? देखो, इट इज कंसीडर्ड एज अ sp3। डू यू रिकॉग्नाइज दिस? ये Cl, ये कार्बन को अटैच है, और ये sp3 है। sp3 है, चेक करो, ये कार्बन को कोई भी डबल बॉन्ड नहीं है, मतलब ये सैचुरेटेड है। सैचुरेटेड है मतलब इसका हाइब्रिडाइजेशन क्या बना? sp3, बराबर, ठीक है। अगर वो sp3 है, तो हमें ये क्लिक होना चाहिए कि अभी हमने जब स्टार्टिंग में क्लासिफिकेशन देखा, तो जो भी कार्बन sp3 में होता है, और अगर उसको हैलोजन अटैच होता है, तो उस कंपाउंड्स के तीन टाइप्स बनाए जा सकते हैं। कि जैसे अगर सपोज इसी कंपाउंड को मैंने इस तरह से लिख लिया, ये वाला बेंजीन है इस तरह का, और मैंने ये हाइड्रोजन को रिप्लेस कर दिया यहां से CH3 से, तो ये जो स्केलेटन बन रहा है, ये बेंजीन वाला स्केलेटन बन रहा है। देखो, बेंजीन CH2 Cl, तो CH2 में से मैंने एक H को CH3 से रिप्लेस कर दिया। अब ये भी कौन सा कार्बन बन गया? sp3 वाला बन गया। लेकिन इसमें देखो, ये कार्बन जो बनता है, ये एक कार्बन को अटैच है, इसलिए ये क्या बना? प्राइमरी। उसी कंपाउंड में, उसी कार्बन पे और एक CH3 अगर आ जाता है, तो वही कार्बन किस टाइप का बनता है? सेकेंडरी। और उसी में अगर मैं एक तीसरा कंपाउंड ड्रॉ कर लेता हूं, जिसमें उस कार्बन को मैंने और एक CH3 अटैच कर लिया, ठीक है, तो ये वाला कार्बन कौन से टाइप में चला जाएगा? टर्शियरी, है ना। ये भी तो sp3 ही है ना, ये देखो, ये भी कौन सा है? sp3 वाला ही है। तो ये कौन सा बन गया? टर्शियरी। तो हमने बेंजील क्लोराइड में जब क्लोरीन को CH2 मतलब साइड चेन में अटैच कर लिया, तो उसके तीन टाइप्स बन गए ऑटोमेटिकली, है ना। जैसे ये बन गया प्राइमरी बेंजीलिक टाइप ऑफ कंपाउंड, क्यों? क्योंकि ये प्राइमरी बेंजीलिक टाइप इसलिए है क्योंकि ये प्राइमरी कार्बन को अटैच है। ये सेकेंडरी बेंजीलिक टाइप ऑफ कंपाउंड बनता है, ये सेकेंडरी बेंजीलिक टाइप ऑफ कंपाउंड बनेगा। और ये कौन सा बन जाएगा? ये बन जाएगा टर्शियरी बेंजीलिक टाइप ऑफ कंपाउंड। देखो, ये एलिफैटिक नहीं, ये एरोमेटिक है, ठीक है। लेकिन जब हम क्लासिफिकेशन करते हैं, तो वी हैव टू गो थरोली, कि जितना भी हमारे पास में जो भी सिलेबस होगा, उसमें जो भी क्लासिफिकेशन आता है, वो हम लोग एक ही पॉइंट में कवर करेंगे, ठीक है। इसको हम लोग सेग्रीगेट नहीं करेंगे कि एरोमेटिक में अलग देखेंगे, एलिफैटिक में अलग, इस तरह से नहीं होगा, ठीक है। तो ये बनता है एरोमेटिक वाले कंपाउंड्स के लिए, दैट इज योर प्राइमरी बेंजीलिक, सेकेंडरी बेंजीलिक और टर्शियरी बेंजीलिक टाइप ऑफ कंपाउंड। सबसे पहले मुझे ये बताओ को कि दैट इज हैव टू टेक अ डिफरेंस ऑफ दिस वन, कि फिनिल किसे कहते हैं और बेंजील किसे कहते हैं। फिनिल का मतलब होता है बेंजीन, जो C6H6 होता है, उसमें से H निकालने के बाद में जो ग्रुप बनता है, वो बनता है फिनिल। और जब हम लोग ये ग्रुप लेते हैं, तो ये ग्रुप में बेंजीन होता है, बेंजीन से हम लोग हाइड्रोजन नहीं निकालते हैं,
उसके साइड चेन में अगर CH2 अटैच कर दिया तो वो ग्रुप बनता है बेंजीन। दोनों में डिफरेंस है, फिनिल ग्रुप अलग होता है, बेंजील ग्रुप अलग होता है, ठीक है। सो फिनिल को अगर हैलोजन अटैच है तो फिनिल हैलाइड कह सकते हैं या फिर हैलोबेंजीन ऐसे भी कह सकते हैं। जैसे इसका दूसरा नाम अगर देना रहा तो ये रहा क्लोरो बेंजीन, ये इसे क्लोरो बेंजीन क्यों कह सकते हैं, जैसे हमने बताया था आईयूपीएसी सिस्टम में सब्स्टिट्यूएंट का एक्चुअली पैरेंट कंपाउंड कौन है, बेंजीन है, तो सब्स्टिट्यूएंट कौन है, क्लोरीन, तो आईयूपीएसी में ये आएगा क्लोरो बेंजीन, लाइक दिस, इज इट ओके। तो इसमें ये सब्स्टिट्यूएंट बनता है, तो ये सब्स्टिट्यूएंट बनता है, उस हिसाब से ये बेंजील ग्रुप को सब्स्टिट्यूएंट बन रहा है। तो इस तरह से इसके टाइप्स बनेंगे, प्राइमरी, सेकेंडरी एंड टर्शियरी बेंजीलिक टाइप ऑफ कंपाउंड्स, ठीक है। तो ये बनता है फोर्थ टाइप ऑफ क्लासिफिकेशन। चलो ठीक है, आगे चलते हैं, आगे और भी आसान कर देंगे इसको। अब हमने जब डिपेंडिंग अपॉन द टोटल नंबर ऑफ हैलोजन जब प्रेजेंट किया था, तो उसमें ये जितने भी टाइप्स हमने लिए हैं, ये सभी के सभी टाइप्स कौन से हैं, मोनोहैलाइड्स, क्योंकि कहीं पर भी हमने दो हैलोजन अटैच नहीं किए। देखो तो sp3 में भी हमने एक ही हैलोजन अटैच किया था, sp2 में भी एक ही हैलोजन अटैच किया था, और बेंजीलिक में भी हमने एक ही हैलोजन अटैच किया है, ठीक है। तो इस हिसाब से ये सारा क्लासिफिकेशन किसके अंडर आएगा, मोनोहैलाइड्स के अंडर आएगा, ठीक है। अब हम लोग अगर डायहैलाइड्स की बात करते हैं, तो डायहैलाइड्स में देखो क्या हो सकता है, डायहैलाइड्स कितने टाइप्स के हो सकते हैं। तो डायहैलाइड्स में सबसे पहला मैं इस तरह से अगर स्ट्रक्चर ड्रॉ कर लेता हूं, तो उसमें से क्लासिफिकेशन बन जाएगा। जैसे देखो कि अगर मैंने डायहैलाइड्स में इस तरह से एक प्रोडक्ट लिख लिया, दैट इज ऑफ ClCl, दूसरा मैंने इस तरह से लिख लिया CHCl एंड दैट इज ऑफ CH2Cl, और तीसरा मैंने इस तरह से लिख लिया CH2Cl दैट इज ऑफ CH2CH2CH2CH2 एंड दैट इज ऑफ Cl सपोज, ठीक है। अब ये तीनों डायहैलाइड्स है, ये तो कंफर्म है, क्योंकि देखो यहां पे दो हैलोजन है, यहां पर भी दो हैलोजन है, और यहां पर भी दो हैलोजन है, ठीक है। लेकिन ऑल दिस कंपाउंड दे आर हैविंग टू हैलोजन्स, दे आर हैविंग डिफरेंट पोजीशंस, एंड एज पर द पोजीशन गेट डिफरेंट, नेचुरली दे कैन बी क्लासिफाइड इन अ डिफरेंट वे, लाइक दिस। कि अगर दोनों के दोनों हैलोजन, ध्यान से देखो, दोनों के दोनों हैलोजन अगर एक ही कार्बन को अटैच है, तो जनरली दे आर कंसिडर्ड एज जेमिनल डायहैलाइड्स। उसे क्या कहा जाता है, जेमिनल डायहैलाइड, ये एक वर्ड है। जब भी आपके सामने जेमिनल ये वर्ड आएगा, तो चेक कर लेना कि वहां पे जो भी सब्स्टिट्यूएंट होगा दो होंगे, और दोनों के दोनों किसको अटैच होंगे, सेम कार्बन को अटैच होंगे, ठीक है। ये जेमिनल डायोल भी आ सकता है, जेमिनल डायहैलाइड्स भी आ सकता है। हम लोग हेलो एल्केन सीख रहे हैं, इसलिए हमने हैलाइड्स लिया है, सो दैट इज कंसिडर्ड एज अ जेमिनल डायहैलाइड्स, ठीक है। उसके बाद में ये दूसरा देखो, दूसरे में क्या हो गया, दोनों हैलोजन एडजेसेंट पोजीशन पे आ गए, एडजेसेंट पोजीशन पे आ गए, तो इसका मतलब इसे हमें दूसरा नाम देना होगा, एंड दैट इज कंसिडर्ड एज अ विसिनल डायहैलाइड्स, ठीक है। ये बहुत आसान क्लासिफिकेशन है, देखो दैट इज ऑफ दो अगर एडजेसेंट पोजीशन पे आते हैं, तो जनरली कंसिडर्ड एज अ विसिनल, मतलब दे आर नॉट अटैच्ड टू द सेम कार्बन, सेम कार्बन को अटैच है तो जेमिनल, के दो एडजेसेंट पे अटैच है तो नेबर में है, तो देन कंसीडर्ड एज अ विसिनल। अगर वो दोनों ए उसी चेन में, सपोज कोई कार्बन की बहुत बड़ी चेन है, लेकिन दो हैलोजन टर्मिनल पोजीशंस पे, इफ यू चेक इट आउट, देखो ये एक है और ये एक है ना, तो इस तरह से अगर कोई पोजीशन आती है, इस तरह से मतलब कौन सी पोजीशन आ गई, टर्मिनल पोजीशन आ गई, टर्मिनल पोजीशन में हाइड्रोकार्बन में अगर दो हैलोजन है, तो इसे जनरली डिफाइन किया जाता है अल्फा ओमेगा टाइप ऑफ डायहैलाइड्स, ठीक है। तो इसे कहा जाता है अल्फा ओमेगा, अल्फा ओमेगा इट इज नॉट एक्चुअल पोजीशन, इट इज अ रिप्रेजेंटेशन कि एक पहला है और एक लास्ट वाला है। तो जनरली अल्फा बीटा में जनरली ऐसा होता है कि अल्फा पहली पोजीशन होती है और ओमेगा मोस्टली लास्ट वाली पोजीशन आ जाती है, ठीक है। तो उस हिसाब से उसको क्या किया जाता है, डिफाइन किया जाता है। तो डायहैलाइड्स कितने टाइप्स बने, तीन टाइप्स बने, डिपेंडिंग अपॉन द पोजीशन ऑफ two halogens to the same carbon atom, it becomes a geminal, to the adjacent carbon atom, it becomes a vicinal, and to the terminal carbon atom, it becomes a alpha omega type of dihalides, is it okay, ठीक है, fine, चलो ठीक है। तो इसके बाद में हम बोल लेते हैं trihalides, trihalides में देखो क्या होता है, अब trihalides में generally होगा ये, trihalides में इस तरह से होगा, कि अगर सपोज मेरे पास में CH4 है, अब मुझे अब इसका ट्राइहैलाइड बनाना है, तो नेचुरली उसमें से तीन हाइड्रोजन निकाल के उसको क्या करना होगा, तीन हाइड्रोजन अटैच करने होंगे। तो मैं एक काम कर लेता हूं, यहां पे डायरेक्टली तीन हाइड्रोजन अटैच कर लेता हूं, तो इसका फॉर्मूला क्या बनेगा, इस तरह से बन जाएगा, है ना। तीन हाइड्रोजन निकाल दिए, एक ही बचा, तो बचे हुए तीन हाइड्रोजन के सब्स्टिट्यूएंट में कौन लेके आया, तीन क्लोरीन लेके आया, ठीक है। और वही चीज मैंने अगर समझो, ये देखो यहां पे मैंने क्लोरीन अटैच कर दिया,
यहां पे मैंने समझो फ्लूरीन अटैच कर दिया, तो ये क्या बनेगा CHF3 बन जाएगा, है ना। यही पे मैंने समझो यहां पे आयोडीन ले लिया है, तो यहां पे ये क्या बन जाएगा CHI3 बन जाएगा। इस तरह से इट इज इज जनरल थिंग कि मैंने सिर्फ ये समझने के लिए लिया है कि इफ सपोज यू रिप्लेसेस द हाइड्रोजन बाय द आयोडीन 3 टाइम्स देन व्हाट द फार्मूला दैट हैज बीन कम आउट। ठीक है, तो इस तरह से अगर हम लोग ले लेते हैं तो हमारे पास में जो एक जनरल फार्मूला बनेगा, जैसे CH4 है और CH4 को मैंने कन्वर्ट कर लिया है CHX3 में, X का मतलब होगा फ्लोरीन क्लोरीन ब्रोमीन और आयोडीन, जैसे X इज FCl Br एंड I। ठीक है, यहां पे X मैंने अगर ये ले लिया तो यहां पे जो फॉर्मूला बनेगा ये क्या बनेगा, CHF3 बनेगा या फिर CHCl3 बनेगा या फिर CHI3 बनेगा, फिर CHBr3 बनेगा या फिर CHI3 भी बन सकता है। तो एक काम करते हैं फॉर्मूला में तो कार्बन हाइड्रोजन तो सेम ही है, सिर्फ हाइड्रोजन ही बदल रहा है, तो हम लोग क्या करते हैं जनरलाइज फॉर्मूला बना लेते हैं। जनरलाइज फॉर्मूला क्या बन गया, CHX3, और इसे ही नाम देते थे एंड दैट इज कंसिडर्ड एज अ हैलो फॉर्म। ठीक है, तो ये बन गया हैलो फॉर्म। हैलो फॉर्म मतलब क्या होगा कि ये मीथेन से बनाया जाएगा, या फिर ऐसे भी कह सकते हैं कि मीथेन में से अगर हमने 3 हाइड्रोजन निकाल के हैलोजन अटैच कर दिया तो वो जो फॉर्मूला बनेगा वो किसका बनेगा, हैलो फॉर्म का बन जाएगा। ठीक है, तो हैलो फॉर्म का जनरल फॉर्मूला क्या बना फिर CHX3, क्योंकि हमने यहां अभी डिफाइन नहीं किया कि कौन सा हैलोजन है, तो ये तो जनरलाइज है, एक्स माने क्या हो गया हैलो। ठीक है, तो दैट बिकम्स ऑफ व्हाट हैलो फॉर्म, और ये ट्राइहैलाइड क्यों है, क्योंकि 3 है। ठीक है, तो यहां पर देखो जब मैंने एक्स को F6 सपोज F कंसीडर कर लिया तो यहां पे इसका नाम क्या बनेगा, हेलो की जगह हमें फ्लूरीन का नाम लेना पड़ेगा, तो दैट इज कंसीडर्ड एज व्हाट, दैट विल बी नेम एज व्हाट फ्लूरोफॉर्म, है ना। ये क्या बनेगा, ये बन जाएगा क्लोरोफॉर्म। ठीक है, इसके बाद में ये क्या बनेगा, ये बन जाएगा यहां पे ब्रोमोफॉर्म, और ये क्या बनेगा, ये बनेगा आयोडोफॉर्म। ठीक है, तो इस तरह से इसके नाम बनेंगे, तो ये भी एक सिंपल सा है ट्राइहैलाइड। और अगर सपोज नंबर ऑफ कार्बन बढ़ जाता है और क्लोरीन या फ्लोरीन जो भी हैलोजन, उसको 3 हैलोजन अटैच होते हैं तो उसका नोमेनक्लेचर करना पड़ेगा, उसे हम लोग क्लासिफाई तो नहीं कर पाएंगे, लेकिन क्लासिफाई करते समय ट्राइहैलाइड्स के लिए हमारे पास में एक है कि ट्राइहैलाइड्स रादर देन अदर हाइड्रोकार्बन, अगर ट्राइहैलाइड्स में कोई हाइड्रोकार्बन इस तरह का फॉर्मूला बनाता है CHX3, तो उसे जनरली नाम दिया जाता है हैलोफॉर्म। ठीक है, तो ये इसको ध्यान में रखना कि हैलोफॉर्म का जनरल फॉर्मूला क्या होता है, CHX3 होता है। ठीक है, तो X कोई भी आ सकता है, फ्लोरीन क्लोरीन ब्रोमीन और आयोडीन। ठीक है, तो ये बन गया ट्राइहैलाइड्स के लिए। चलो ठीक है, अब ये टेट्राहैलाइड के लिए भी एक बार देख लेते हैं, क्योंकि इसमें भी एक कंपाउंड जो है हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो टेट्राहैलाइड में क्या होगा, टेट्राहैलाइड में कितने हैलोजन्स होंगे, 4। ठीक है, तो वही CH4 ले लेते फिर से, और CH4 में से क्या करते हैं, चारों के चारों हाइड्रोजन रिप्लेस कर देते हैं हैलोजन से, तो ये यहाँ पे क्या बनेगा, दैट इज ऑफ CH4, और इसका हमारे पास में फिलहाल तो भी एक ही कंपाउंड हमारे सिलेबस में है एंड दैट इज व्हाट CCl4। ठीक है ना, तो CCl4 माने X का मतलब क्या हो गया, यहाँ पे X माने कौन ले लिया, क्लोरीन ले लिया, तो इसका नाम यहाँ पे दे देते हैं दैट इज कंसिडर्ड एज अ कार्बन टेट्रा क्लोराइड। ठीक है, इसका नाम दिया जाता है कार्बन टेट्रा क्लोराइड, 4 क्लोरीन है, 4 क्लोरीन है तो टेट्रा क्लोराइड, और किसको अटैच है, एक सिंगल कार्बन को अटैच है तो कार्बन टेट्रा क्लोराइड। अगर हमने मीथेन पे सब्स्टिट्यूट करके अगर कंसीडर कर लिया तो हम लोग हेलो अल्किन लिखते हैं, है ना, सब्स्टिट्यूट IUPAC सिस्टम में हम लोग कैसे लिखते हैं, हेलो अल्किन। अगर मैंने इसको इस तरह से लिखना चाहा, हेलो अल्किन के टर्म में अगर मुझे इसे लिखना है तो मुझे सबसे पहले कौन चाहिए, हेलो चाहिए। ठीक है, तो हेलो में कौन है, दैट इज ऑफ क्लोरीन, तो मैं यहाँ पे क्या लिख लेता हूँ, क्लोरो, लेकिन क्लोरो एक है नहीं, कितने हैं, 4 है, 4 है, तो इसका मतलब इसके सामने क्या लिखना होगा मुझे, दैट इज ऑफ टेट्रा, सो इट इज अ टेट्रा क्लोरो। और अल्किन में मतलब क्या, अल्क माने क्या होता है, नंबर ऑफ कार्बन एटम कितना है, एक ही है, एक कार्बन का क्या होता है, मिथ, सो दैट बिकम्स व्हाट, मीथेन। तो इसे हम लोग IUPAC सिस्टम में इस तरह से नाम दे सकते हैं, टेट्रा क्लोरो मीथेन। ठीक है, इज इट ओके, सो दिस इज ऑल अबाउट व्हाट द इंट्रोडक्शन टू द हैलो अल्किन्स, हैलोइन्स एंड टू द classification. So that was all about this one. So in the today's session we will sum up with this particular topic, and in the next session we will go with the next topic, that is of nature of CH1 and the preparations of the halogen. Okay, fine, have a nice day, thank you.